3 खतरनाक सुपर बाइक बताऊंगा जो तुम तो क्या अंबानी भी नहीं खरीद सकते। और लास्ट वाली देखकर तुम्हारा रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम लड़के हो तो लाइक करो, और अगर लड़की हो तो चैनल सब्सक्राइब करो। अगर कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि तुम कुछ और हो, तो जल्दी करो। नंबर 1, ये है हायाबुसा का बाप, जो कि दुनिया में सिर्फ एक ही पीस है और ये फीचर्स से भरी बाइक है जो इन भाई साहब के पास है। नंबर 2, कस्टम मेड लाल परी, धांसू लुक और खतरनाक स्पीड। इसे चलाने वाला भी धांसू होना चाहिए वरना संभालना मुश्किल है। नंबर 3, ये है यामाहा जीटी बाइक। इसका खास डिजाइन जो अचानक मोड़ पर इसके 2 टायर गिरने से बचा लें, और दिखने में तो है ही धांसू। कौन सी पसंद आई, बॉय हो या गर्ल, कमेंट जरूर